टी, ठीक है, GRADE ग्रेड 10 इन 1, ठीक है, SUMMER समर, ठीक है, IFUTOSSACAN ऑफ DIAT SODANDREGULAR। लो अब देखें भाई कितना स्पीड आता है। सो रिजल्ट क्या करें, देखो आ गया। और भाई रिजल्ट देखिए आप, देखो जिस तरीके से मैंने कितना पॉज लिया। टाइपिंग स्पीड 47 वर्ड पर मिनट, 97% एक्यूरेसी, 45 वर्ड पर मिनट नेट स्पीड। एक्यूरेसी है तुम्हारी 11 वर्ड गलत हुए, 97% एक्यूरेसी है। ये है मीडियम। आप देख रहे थे बीच बीच में डॉलर ये वो आ रहा था, देख सकते हो। इस तरीके से शांत दिमाग से टाइपिंग करनी है, बिल्कुल भी नहीं हो सकता है मन में मन आप दोहराओ, ये चीज़ दिमाग में रखना है। अभी एक मैं हार्ड वाला सेशन भी मैं करके दिखाऊंगा, उसमें भी आपको समझ में आएगा किस तरीके से टाइपिंग आपको करनी है।